दोस्तों इस लड़के को सुबह सुबह खांसी आता है, फिर उसे खांसी के हवा से जो उसके फल होता है, जब फल उधर के उड़ के गिर के फट जाता है, फिर लड़की उसको फिर दूध होकर उसको फेंकने साफ करने लगती है, उसको फेंकती है मतलब बाहर से कूड़े में। फिर लड़की गुब्बारे में हवा डाल के फिर उसको रंग से शायद रंगती है ताकि वो जिससे कि जो हिरमानत हो इधर हिरमानत कर दिखे। फिर लड़की का चप्पल टूट जाता है, फिर लड़का घर पे आता है, फ़ोन से बात करते हो, फिर लड़की दे जाती है। फिर उसको फास्ट करने के लिए फिर उसको क्या बोलते हैं कि चमकीले में रख देते कि वो जान के अनजान न पर। फिर देखिए उसको पेट के ऊपर एकदम हिरमाने से थी। फिर लड़का खाने की कोशिश करता है, फिर देखता है हवा निकल जाता है, फिर लड़का बहुत ही गुस्सा होता है, फिर लड़की